6 मई को होने वाले आरसीबी बनाम डीसी मैच में बारिश का काला साया माना जा रहा है। मौसम विभाग की माने तो इस मुकाबले के पूरा खेला जाने की संभावनाएं थोड़ी कम लगाई जा रही है। दिल्ली में परिस्थितियां क्रिकेट के खेल के लिए आदर्श होंगी, जहां तापमान 24 से 36 डिग्री सेल्सियस के बीच रहने की उम्मीद है। दिल्ली में गर्मी की बारिश चल रही है, जिस वजह से इस मैच में बारिश होने की पूरी संभावनाएं जताई जा रही है, जिससे इस मैच के पूरा खेले जाने की कम संभावनाएं लगाई जा रही है।